ये दो बच्चे आते हैं मेरे पास इस फोन को ठीक करवाने। अब इस फोन के चक्कर में इन दोनों पर एक बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली थी और इनके हंसते हुए चेहरे पर उदासी आने वाली थी। लेकिन वो कौन सी मुसीबत, लास्ट तक देखो पता लग जाएगा। सबसे पहले तो इनके फोन का ऊर्जा पुर्जा खोलना स्टार्ट किया। अब मैं काम कर ही रहा था तभी मेरी नजर इन पर जाती है। भैया बड़ी दिलचस्पी से अपने फोन का कवर ढूंढने में लगे हैं। अब इनके फोन का सिर्फ एक बटन ही खराब था तो मस्त भैया ग्लू लू चिपका कर इनका फोन सही कर दिया। सारा कुछ सेट करके अब बारी थी इनको चेक करवाने की। चेक करने पर इनको सब कुछ तो बढ़िया लगा। अब बारी थी पैसे की। मैंने कहा इसको ठीक करवाने के 2000 रूपए हुए। अब बताओ पैसे दोगे या चैनल को सब्सक्राइब करोगे? कहते हैं मैं पैसे भी दूंगा और सब्सक्राइब भी करूंगा। कहते हैं मैंने आपकी वीडियो देखी है और देखना इस वीडियो से बहुत ज्यादा सब्सक्राइब